छात्र वाहिनी ने जो ग्रुप डी के द्वारा रेलवे के आरआरबी बोर्ड द्वारा बहुत बड़े स्तर पे व्यापक स्तर पे महा घोटाला किया गया है, उसके खिलाफ हिंदू छात्र वाहिनी ने प्रोटेस्ट निकालकर आरआरबी का पुतला दहन करने का काम किया है। ग्रुप डी की जो परीक्षा थी 62,000 वैकेंसियों में 1 करोड़ 80 लाख छात्र छात्राओं ने फॉर्म भरे, 1 करोड़ 18 लाखों ने परीक्षा दी, लेकिन जब उनके मार्क्स ना तो उन्हें रॉ मार्क्स दिखाए गए ना उन्हें उनकी कॉपीज अवेलेबल कराई गई, जो इन्होंने माध्यम बताया था आरआरबी ने कि इस माध्यम से आप अपनी कॉपी देख सकते हैं। उन्होंने अप्लाई किया, बावजूद इसके उन्हें कॉपी नहीं दिखाई गई। नॉमिनलाइजेशन के नाम पे बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा रेलवे बोर्ड कर रहा है। ये शहरों में बड़े बड़े महानगरों में दलाल घूमते 5 से 10 लाख रुपए तक की मांग करते, रेलवे में लगाने का काम करते और वो बहुत हद तक 10% उनमें सफल भी होते। उनकी सफलता का बहुत बड़ा कारण नॉमिनलाइजेशन है। हमारी मांग है नॉमिनलाइजेशन जैसी फर्जीवाड़े को तुरंत बंद किया जाए। आज हमारे बिहार, यूपी और तमाम राज्यों का जो गरीब तबका है वो छात्र, उसके माता पिता बड़ी मेहनत से पैसा कमाकर उसे दिल्ली जैसे बड़े बड़े महानगरों में, मुखर्जी नगर, जीटीबी नगर पढ़ने के लिए भेजते, लेकिन वहां पर वो अपनी योग्यता के अनुसार परीक्षा में सफलता भी पा लेता है, लेकिन नॉमिनलाइजेशन जैसा फर्जीवाड़ा उसके भविष्य के साथ खिलवाड़ करता है। हमारी डिमांड है नॉमिनलाइजेशन जैसी फर्जीवाड़े को समाप्त किया जाए, पुनः यह रिजल्ट घोषित किया जाए। जिला उपाध्यक्ष हिंदू छात्र वाहिनी। क्या मांग है आपकी? मैं मीडिया के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ सरकार को, जो आरआरबी में ये घोटाला होता जा रहा है, मैं आरआरबी की ही शिकायत नहीं करना चाहता, मैं पूरे राज्य में शिकायत करना चाहता हूँ। हर एक जो जॉब में, हर एक सरकारी जो भी नौकरियां निकलती है, सब में घोटाला होता जा रहा है। ये सिर्फ घोटाला ऊपर से होता जा रहा है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ, ये घोटाला जो है यूपी पुलिस हो, लेखपाल हो, आर्मी हो, बीडी हो, आरआरबी हो, ये सभी में घोटाला बढ़ता जा रहा है। हम जैसे छात्र जो है डे बाय डे हम मेहनत कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, साल पूरी साल पढ़ते जाते हैं। हम सभी छात्र परेशान होते जाते हैं। हमारा रिजल्ट आता है, हम अपना रिजल्ट आंसर की देखते हैं तो हम बड़े खुश होते हैं कि हमारा इस बार नंबर आ सकता है। बट जब आंसर आती है, रिजल्ट आता है, पर हमारा उसमें नाम नहीं होता है। वो नाम इसलिए नहीं होता क्योंकि वहाँ पे जो दलाले होते हैं वो दलाल पैसे लेके उन छात्रों को ले लेते हैं जो छात्र कुछ नहीं जानते। और मुन्ना भाई आज की डेट में वो वहाँ पे कोई मेडिकल में जाता है, कोई यूपी पुलिस का बन जाता है, कोई आरआरबी में बन जाता है। मैं ये सरकार से दुखस्त करता हूँ, जो भी कोई ये मुन्ना भाई है, इनकी सिफारिश जो है बंद करें और दलालों को पकड़ा जाए। ये दलाल जी, इसका पुतला फूका है जी, हमने पुतला फूका आरआरबी के तहत फूका गया है। जो आरआरबी में ये घोटाला होता जा रहा है, हमारा जो पुतला फूका जा रहा है आरआरबी के तहत फूका जा रहा है।